अच्छा बोट कौन मारता है? बोलता है बोट। नहीं, मैं बोट नहीं मारती। बोलता है मेरे को रहने दो, बोट मैं मारूंगी। बोट 3 नंबर मारता है बोट। इसने देखो उस टाइम कितने बोट मारे थे जब पहली बार में खेला था साथ में। हर बार बोट तुम मारती हो, इस बार मेरे को बोल रही हो बोट मार लो। मैं तुम्हें कह रहा हूँ बोट मार दो। वो बंदा निकल गया। हाँ तो गाड़ी से तो कूद गए थे ना खुद ही बोट मारने के लिए। अरे वो फायरिंग करने लगा तो कूद गया ये लड़के। मैं समझ गया कि बोट नहीं है वो। Awesome. Help! भाई वो मार देना। बचा लो। हाँ, फिनिश नहीं करना। फिनिश नहीं करना यार, आ मुझे जाओ आ मार जाओ, कहाँ हो दिया। तुम? ओए तुम्हारी पेटी बन गई क्या? अब तो फिनिश कर दूं। रिवेंज टेकन। अरे यार तुम्हारा तो रिकॉल भी नहीं है अब।